إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين تمام قسم کی تعریفات اللہ رب العالمین وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہیں، جو ساری کائنات کا تنہا خالق و مالک ہے، اور بے شمار درود و سلام ہوں اللہ کے آخری نبی جناب کریم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مقدسہ پر۔ محترم سامعین، عزیز ماں اور بہنوں، قرآن مجید میں تین طرح کی اصطلاحات استعمال کی گئی ہیں، ایک ہے دین، دوسرے ہے شریعت، اور تیسرے ہے ملت۔ دین عقائد کے مجموعے کا نام ہے، اور عقیدے کا تعلق اللہ کی ذات، اللہ کی صفات سے ہے، لہذا عقیدے میں کبھی کوئی تبدیلی نہیں ہوگی، اس لیے کہ اللہ کی ذات، اس کی صفات میں کبھی کوئی تبدیلی واقع نہیں ہوتی۔ اللہ ازل سے ابد تک کامل ہے، اس کی ذات میں اور اس کی صفات میں کوئی عیب نہیں۔ لہذا حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر قیامت تک کے تمام انسانوں کا عقیدہ ایک ہی ہوگا۔ دوسرا ہے شریعت۔ شریعت کا تعلق انسانی احکامات سے ہے، لہذا انسانی زندگی کے اندر جیسے جیسے تبدیلیاں واقع ہوئیں، ویسے ویسے شریعت کے اندر بھی حالات کی مناسبت سے احکام میں تبدیلی ملتی ہے۔ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں سگا بھائی سگی بہن کے ساتھ نکاح کر سکتا تھا، لیکن بعد میں جب یہ حالات اس بات کے متقاضی نہیں تھے، اسے بدل دیا گیا۔ قرآن مجید میں بھی حکم ہے وان تجمع کہ دو سگی بہنوں کو، سگا بھائی اپنی سگی بہن کے ساتھ نکاح نہیں کر سکتا، منع ہے۔ علاوہ آگے آپ چلیے، حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام جن کا نام اسرائیل ہے، اور انہی کے 12 بیٹوں کے پر بنی اسرائیل ہے، جو حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے 11 بھائی اور یہ ملا کر 12 ہوتے ہیں۔ ان کی شریعت میں بیک وقت دو سگی بہنوں کو نکاح میں رکھ سکتے تھے، اور حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کے نکاح میں دو سگی بہنیں تھیں بیک وقت۔ قرآن مجید میں اس بات کی ممانعت ہے وَأَن تَجْمَعُوا بَيْنَ الْأُخْتَيْنِ إِلَّا مَا قَدْ سَلَفَ کہ دو سگی بہنوں کو بیک وقت نکاح میں نہیں رکھ سکتے، الا یہ کہ اگر پہلی کو طلاق دے دی جائے یا اس کی وفات ہو جائے، تو ایسی صورت میں دوسری کو نکاح میں لایا جا سکتا ہے۔ ہماری جو اپنی شریعت ہے، یہ دیگر شریعتوں کے مقابلے میں کافی آسان ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی شریعت میں نجاست اور گندگی کپڑے پر لگ جائے، تو ایسی صورت میں پانی یا دیگر چیزوں کے ذریعے اسے صاف نہیں کیا جا سکتا، بلکہ اتنا کپڑا کاٹ دینا پڑتا تھا۔ یہ ان لوگوں کے یہاں طہارت اور پاکیزگی کا اعلیٰ معیار تھا، لیکن ہمارے یہاں بہت آسانی رکھی گئی کہ کپڑے کے اتنے حصے کو صابن سے، پانی سے دھو دیجئے، وہ پاک ہو جائے گا، دوبارہ آپ اسے استعمال کر سکتے ہیں، وہ طہارت والا ہے، پاکیزگی والا ہے۔ یہ بتانے کا مقصود تھا کہ شریعت کے احکامات انسانی زندگی سے متعلق ہیں، لہذا اس میں حالات کے تقاضوں کے اعتبار سے تبدیلیاں رکھی گئیں۔
अब ये मिल्लत क्या है? मिल्लत दरअसल दीन और शरीयत को बेहतरीन तरीके से नाफिज करने का तरीका है। अल्लाह ने जो दीन यानि अकायद का मजमुआ और इसी तरह जो शरीयत दी है, कितने बेहतरीन अंदाज से आप समझा सकते हैं, लोगों को कन्विंस कर सकते हैं, ये जिम्मेदारी दरअसल मिल्लत के तई आती है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जितने शानदार तरीके से अल्लाह की तौहीद को लोगों के सामने मनवाया, समझाने की कोशिश की, कोई इस तरीके से अल्लाह के दीन और उसकी तौहीद के लिए मेहनत नहीं किया। लिहाजा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके ताबे पूरी उम्मत मुहम्मदिया को हुक्म दिया गया अनितबे मिल्लत इब्राहीम हनीफा, के हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की मिल्लत यानि दीन के और शरीयत के निफास के ताल्लुक से उनके तरीके को, उनके निज़ाम को अपनाने की कोशिश कीजिए। इसकी मिसाल मकसद देता हूँ। जैसा कि हमारे यहाँ महाराष्ट्र गवर्नमेंट के अंदर सारे सिलेबस, चाहे वो प्राइमरी के हो या सेकेंडरी के हो, हाई स्कूल के हो, कॉलेजेस के हो, तय हैं। निसाब में, सिलेबस में तब्दीली करने की इजाज़त किसी को नहीं है, लेकिन हर टीचर को इस बात की इजाज़त नहीं बल्कि उसे उभारा जाता है कि वो अपने सब्जेक्ट को बेहतर से बेहतर अंदाज से समझाए ताकि स्टूडेंट और तलबा उसे बेहतर तरीके से समझ सके। तो ये मिल्लत है, यानि बेहतरीन तरीके से बगैर तब्दीली किए हुए, बगैर किसी के मामलात को, अहकामात को छेड़े हुए उस चीज़ को समझाने की कोशिश करना जो अल्लाह ने दीन और शरीयत के शक्ल में नाजिल किया है। तो ये दीन, शरीयत और मिल्लत है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की मिल्लत की पैरवी करने का हमें हुक्म दिया गया है। अब यहाँ एक बड़ा इशू हमारे दरमियान बना हुआ है, इसे छेड़ा गया है। अब ये हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के नाम के पर क़ुरान मजीद उसे मिल्लत से ताबीर करता है, यानि जिस तरह अल्लाह के दीन को उन्होंने नाफिज किया, अब इब्राहिमिक रिलीजन यानि वो दीन और वो धर्म जो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम लेकर आए, इसके नाम के पर लोगों को गुमराह करने की कोशिश की जा रही है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, आप जैसे कि देखिए इंजील, कुरान और इन सारी चीज़ों को सामने रखकर मुआज़ना करने की कोशिश की जाती है, जो दीन का, मज़ाहिब का मुतालिया करते हैं, सबसे पहली चीज़ ये है कि अब आप किसी भी फील्ड के अंदर, मिसाल के तौर पर आपको साइंस के अंदर किसी मसले के ऊपर डिबेट करना है या उसका रिसर्च करना है, तो बेहतर यह है कि उस फन का जो माहिर है आप उससे बात कीजिएगा, वो आपको उसके सारे उसूल, ज़ाबते, बारीकियाँ समझाएगा। आज अगर कोई डॉक्टर, वो बनना चाहे कि मुझे डॉक्टर बनना है, वो कॉलेज नहीं जाए, यूनिवर्सिटी नहीं जाए, वो जो किताबें डॉक्टरी लाइन की पढ़ाई दी जाती हैं वो लेकर आए, घर बैठे पढ़े और डॉक्टर बन जाए, तो क्या ये मुमकिन है? नहीं, बगैर उस्ताद के किताबों को नहीं समझा जा सकता। अब यहाँ सबसे बड़ा मसला यही है कि जब हम दीन के बारे में, रिलीजन के बारे में बातें करते हैं, तो कुरान के माहिरीन, अगर हमें कुरान के ताल्लुक से बात करना है और अगर इंजील के ताल्लुक से बात करना है उसके माहिरीन, तौरात के बारे में बातें करना है उसके माहिरीन, जब तक इनके माहिरीन से हम बातें नहीं करेंगे बात समझ में नहीं आएगी। अब यहाँ बहुत सारे लोग गैर मुस्लिमों के यहाँ तो मसला यही है कि वो तौरात, इंजील, इन तमाम किताबों को अपनी जगह पर उसी तरह मानते हैं जैसा कि वो नाजिल की गई है, जबकि कुरान मजीद ने इन किताबों के ताल्लुक से वाज़ेह कह दिया कि इनके अंदर तब्दीलियाँ की गई, अहकामात को बदल दिया गया और उसके अंदर इंसानी कलाम को शामिल कर दिया गया है, लिहाजा वो अपनी असल शक्ल में बाकी नहीं रही हैं। तो ये बात अपनी जगह पर वाज़ेह हो गई, तौरात है, इंजील है, ये अपनी जगह के पर मुसद्दका किताब नहीं है, लिहाजा इसे मिनवान तस्लीम करके उनकी बातों को पेश करना ये दीन और धर्म के ताल्लुक से बेहतर नहीं होगा। इस लाइन की सबसे बेहतर और शानदार किताब जिसके एक लफ्ज़ के ताल्लुक से भी शक शुबा नहीं किया जा सकता वो अल्लाह की किताब आखिरी कलाम कुरान मजीद है, जो अपनी इब्तिदा में ही कहता है ज़ालिकल किताबु ला रैब फी, ये वो किताब है जिसमें कोई डाउट और कोई शुबा नहीं। तौरात के ताल्लुक से अभी आपको पता होगा, जब इसके आप रिसर्च करेंगे तो एक लंबी मुद्दत तक ये गायब थी। इंजील के बारे में भी यही मिलता है, और इंजील के लिखने वाले आज भी जो चार इंजील मशहूर है
आपको चारों इंजील के दरमियान अहकामात और मामलात के अंदर बहुत सारा तजाद नजर आएगा। इसका मतलब यह है कि इन किताबों का सोर्स एक नहीं है, तभी ये चारों के चारों किताबें एक दूसरे से टकरा रही हैं। इंजील के ताल्लुक से एक लंबी मुद्दत, बल्कि 100-200 साल की मुद्दत गुजरी जिसमें इंजील का दुनिया में अता पता था ही नहीं। उसके बाद लोगों ने उसको लिखा, अब उसमें कितनी सच्चाई, आपको उसके ताल्लुक से कोई रिसर्च नहीं मिलेगा। जबकि इस्लाम अपने ताल्लुक से कुरान या हदीस हर चीज़ की तस्दीक आपको मिलेगी। तो सबसे पहली और अहम बात याद रखिएगा, कुरान मजीद अपनी जगह के पर मुसद्दका किताब है, और इसके मुकाबले में चाहे आप तौरात की बात कीजिए, इंजील की बात कीजिए, ये अपनी जगह के पर मुसद्दका नहीं है। लिहाजा रिलीजन के बारे में, चाहे वह हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, हज़रत आदम हो, किसी भी नबी के बारे में, जब तक कुरान मजीद और शरीयत के ताल्लुक से उसकी तस्दीक नहीं होती है, उसे तस्लीम नहीं किया जाएगा। अब यहाँ आप खुद देखिएगा, कुरान मजीद ने, जैसा कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम सबसे पहले नबी, और दीगर किताबों के अंदर यह साबित किया जाता है, चाहे इंजील हो तौरात हो, कि सबसे पहले रसूल और नबी ये हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम है, नहीं बल्कि सबसे पहले नबी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, सबसे पहले रसूल हज़रत नूह अलैहिस्सलाम है। उनके कई सदियों के बाद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम आते हैं। सूरह मरियम के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने तीन सिलसिलों का तज़किरा किया। सबसे पहले कहा कि मिन ज़ुर्रियति आदम, दुनिया के जितने इंसान हैं ये सब के सब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की ज़ुर्रियत हैं। उसके बाद दूसरा सिलसिला आता है, कुरान मजीद कहता है वमिम्मन हमल्ला मा नूह, ये उन लोगों की नस्ल और ज़ुर्रियत हैं जिन्हें हमने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के साथ कश्ती में सवार किया। इसलिए कि तूफ़ान नूह आने के बाद, यहाँ मैं एक पैराए के अंदर बातें कर रहा हूँ, और ये बातें आप अगर देखेंगे, मशहूर यूट्यूबर एक शख्स है, उसने रिलीजन के ताल्लुक से बातें की, और जिसको फॉलो करने वाले बहुत सारे मुसलमान भी हैं, और वीडियोस बहुत ज़्यादा लोगों के दरमियान वायरल भी है। हालांकि बहुत सारे लोगों ने उसका जवाब बेहतर अंदाज में दे दिया है खुतबा जुमा की मुनासबत से, और चूँकि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से मुतालिक गुफ्तगू चल रही है, इसलिए मैंने उसे छेड़ा है। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के ताल्लुक से क्या जिक्र है? सबसे पहला मसला तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का, कि जब अल्लाह ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा किया, उन्हें तन्हाई का एहसास हुआ, तन्हाई के एहसास के बाद हज़रत हव्वा को उनकी फसली से पैदा किया गया, जो अपनी जगह पर साबित है। लेकिन ख़ास तौर से हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, माई हव्वा और देगर अंबिया के ताल्लुक से जो फोटेज नशर की गई है, ये इस्लामी मिजाज और अंबिया के एहतराम के बिल्कुल ख़िलाफ़ है, उन्हें बरहना बताया गया है। जबकि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत में अल्लाह ने जब पैदा किया, उस वक्त उन्हें लिबास पहनाया गया था जो जन्नती लिबास था, और जब जिस दरख्त से उन्हें मना किया गया था उस दरख्त को उन्होंने इस्तेमाल किया, तो ऐसी सूरत में उनके जन्नती लिबास को उतार लिया गया, और वो जन्नत के दरख्त के पत्तों को अपने जिस्मों के ऊपर लपेटने लग गए। ये सारी चीज़ें आपको कुरान बताएगा। इंजील के अंदर इस तरह की बातें आपको नहीं मिलेगी, बल्कि तौरात में अंबियाए किराम की ऐसी ऐसी तौहीन है जिसे बयान करते हुए हमें शर्म आती है। शायद कोई नबी होगा जिसे उन्होंने जानी और शराबी ना बताया हो, ये तौरात के अंदर। अब इसका मतलब यह है कि तौरात अपनी जगह के पर मुसद्दक नहीं है, तस्दीक शुदा नहीं है, इसमें इंसानी कलाम को और अंबिया की तौहीन को शामिल किया गया है। तो ये हजरत आदम अलैहिस्सलाम, उसके बाद हजरत नूह अलैहिस्सलाम, उनके ताल्लुक से ऐसी ऐसी बातें बयान की गई जो कुरान मजीद के वाकयात से बिल्कुल मेल नहीं खाती है। कि हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से यह कहा कि इसके बाद रोए जमीन के पर ऐसा कोई गुस्सा तेरा नाजिल नहीं होना चाहिए जो अभी नाजिल होने वाला है, पूरी धरती पानी से डूब गई। हालांकि ऐसा नहीं है, बल्कि मुफस्सरीन इस ज़िम्न में बयान करते हैं, बारिश और तूफान उसी जगह आया था जो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की बस्ती थी, उसके अलावा पूरे रोए ज़मीन के पर बारिश नाजिल नहीं हुई।
ऐसे बहुत सारी चीज़ें मिलेगी। अब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पर आकर जो बातें पैदा होती हैं, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दो बेटे हज़रत इस्माईल और हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम, इसमें भी इंजील की बातों को लेकर नाउज़ बिल्ला हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को नाफरमान साबित करने की कोशिश की गई कि जब हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम बड़े हुए और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को उनके अंदर नाफरमानी और अपने तई ऐसी बातें समझ में आई जिसके अंदर बदअखलाकी पैदा होती है, तो उन्होंने अल्लाह से मशवरा करने के बाद उन्हें अपने से दूर कर दिया। अजीब बात, कुरान हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को कह रहा है कि ये इंतहाई फरमाबरदार, जिनके ताल्लुक से कुरान मजीद ने हलीम की सिफत इस्तेमाल की, इंतहाई बुर्दबार इताअत गुजार, और उसके ताल्लुक से कह रहे हैं ये दरअसल यहूदियों के यहाँ ईसाइयों के यहाँ हज़रत इस्माईल और हज़रत इसहाक को लेकर मसाइल हैं। ये दावा करते हैं कि ज़बी यानि जिन्हें अल्लाह की राह में ज़बह किया गया वह हज़रत इस्माईल नहीं बल्कि हज़रत इसहाक हैं, हालांकि बात ऐसी नहीं है, वह हज़रत इस्माईल ही हैं। कुरान मजीद सूरह साफ़ात में हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम के वाक़े का तज़किरा करने के बाद हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम की बसारत दे रहा है, यानि पूरा वाकया पेश आ गया उसके बाद हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम की बशारत दी गई, यानि पहले इस्माईल है और उसके बाद इसहाक है। अब यहाँ हज़रत इस्माईल से चिड़ क्यों है और उनके ताल्लुक से कि वो नाफरमान, उन्हें हज़रत इब्राहिम ने खुद से दूर कर दिया, ये बातें इंजील के अंदर क्यों दाखिल की गई? ये दरअसल वही तासुब है जो बिरादरी के नाम के पर नस्ल के नाम पर चलता है। हज़रत सफ़िया रज़ी अल्लाह ताला ना कहती हैं, होई बिन अख्तब जो कि यहूदियों का सरदार था और जब बनु कुरैज़ा को ख़त्म किया गया, सांप के इन सांपों को अपने बिलों के अंदर डाल दिया गया वापस, उस वक्त इसे भी मारा गया था। हज़रत सफ़िया रज़ी अल्लाह ताला ना कहती हैं, ये उन्हीं का बाप था होई बिन अख्तब। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीना तशरीफ़ लाए, मदीना तशरीफ़ लाने के बाद मेरे चचा और वालिद दोनों आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक से इंफॉर्मेशन जमा करते हैं और रात के वक्त जब घर में आते हैं तो बातें करते हैं। बातें करते हुए कहते हैं क्या किया जाए इस नबी का, ये तो वही है जिसकी बशारत हमें तौरात के अंदर दी गई है, जिसके हम मुंतज़िर थे, जिसके बारे में हम दावा करते थे कि उस नबी के आने के बाद हम उसकी इताअत करेंगे, उसके पर ईमान लाएंगे और पूरे रुए ज़मीन के पर काबिज़ हो जाएंगे, हमारी हुकूमत और हमारा इख्तदार कायम होगा। तो करना क्या है? आपस में मशवरा करते हुए कहते हैं, ये होई बिन अख्तब कहता है अल्लाह की कसम जब तक जिंदा रहेंगे मुखालफत करेंगे। क्यों मुखालफत करेंगे? इसलिए कि ये हमारी नस्ल का नहीं है, ये बनी इसराइल का नबी नहीं है, बनी इस्माईल का है। ये मुखालफत और ये नस्ली तासुब वहां से चला आ रहा है, हालांकि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम दोनों के वालिद हैं। यहाँ आने के बाद वहाँ ये बातें बताई गई जो अपनी जगह पर सही है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के ताल्लुक से कोई इख्तिलाफ़ नहीं। हाँ, उन्हें यहूदी भी मानते हैं, नसरानी भी मानते हैं, और मुसलमानों के बारे में तो सवाल ही नहीं होता कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को ना माने। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दिया गया और उम्मत मुस्लिमा को हुक्म दिया गया कि मिल्लत इब्राहीम की पैरवी करें। हम तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम क्या, तमाम अंबिया जिनका नाम कुरान के मजीद के अंदर बयान किया गया उनके पर ईमान रखते हैं, जिनका नाम नहीं बयान किया गया उनके पर इजमाली ईमान है। अगर कोई किसी नबी के बारे में ये कहे कि मैं उसे नहीं मानता, जिसका तस्करा कुरान मजीद के अंदर नाम के साथ है या जिसका नाम नहीं लिया गया है, तो मोमिन ही नहीं होगा। इसलिए कि हमारे ईमान का एक हिस्सा है ईमान बिर रसूल, तमाम अंबिया तमाम रसूलों के पर ईमान रखना। इनमें से किसी एक का भी इनकार करने वाला मुसलमान नहीं रह जाता, वो दायमी तौर के पर जहन्नम में जाएगा, गरचे वो नमाज रोजे का पाबंद हो, शरीयत का कितना ही पाबंद क्यों ना हो। ईमानियात के किसी भी एक हिस्से का इनकार करने वाला दरअसल काफिर शुमार किया जाता है। इसलिए हम कहते हैं कि अकीदे की बातों को समझना, उसे पढ़ना और उसकी ज़्यादा से ज़्यादा नशर इशात करना बहुत ज़रूरी है। लोग अरब को बेवकूफ़ समझते हैं, लेकिन अरब दुनिया के सबसे ज़हीन हैं। और आज आप देखिए सऊदी अरब,
बिल्कुल इब्तिदा से बच्चों को अकीदे की तालीम दी जाती है, उन्हें अपने मनहज के बारे में पुख्ता बनाया जाता है। यही वजह है कि आपको वहाँ पर इनकार हदीस और देकर फितने नज़र नहीं आएंगे। ये फितने हमें हिंदुस्तान के अंदर भरमार नज़र आती है, कहीं इनकार हदीस का, कहीं इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा से मुतासिर होने वाला, कहीं इख्वानियों से मुतासिर होने वाला, तहरीकियत से मुतासिर होने वाला। ये सारे फितने दबे हुए हैं इसलिए कि उनके अकीदे, उनके मनहज को शुरू से ही संवारा जाता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी इसी की तालीम दिया करते थे। बहरहाल ये हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जिनकी मिल्लत की पैरवी करने का हमें हुक्म दिया गया, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से दरअसल रिलीजन या मज़हब नहीं फैला, बल्कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से ही तमाम शरीयत की बातें नाजिल हो चुकी थी। तौहीद के पर 10 नस्लें कायम थी। सबसे पहले नबी और रसूल हज़रत नूह अलैहिस्सलाम थे। सबसे पहले रसूल, पहले नबी हज़रत आदम हैं और सबसे पहले रसूल हज़रत नूह अलैहिस्सलाम। तो यहाँ से सिलसिला शुरू हुआ। तो अगर आपको दीन और मज़हब के ताल्लुक से तालीम हासिल करना है, कुरान मजीद पढ़िए और उसकी जो तफसीर बयान की गई है अहादीस की शक्लों में उसे पढ़िए। उलमा है वो दीन बताएंगे। अब यहाँ पर देखिए एक अकली मिसाल दी गई मूर्ति के ताल्लुक से। मूर्ति के ताल्लुक से क्या मिसालें बयान की गई कि दरअसल इन मूर्तियों की इबादत नहीं की जाती, पूजा नहीं की जाती, बल्कि इनके वास्ते और वसीले से अल्लाह की इबादत की जाती है। यही दावा तो मुशरिकीन मक्का किया करते थे। कुरान मजीद में अल्लाह तक पहुंचने के ये वसाइल और ये ज़रिए ये भी शिर्क हैं। अल्लाह और बंदे के दरमियान कोई फासला नहीं है। अल्लाह का इल्म तमाम चीज़ों को घेरे हुए है। और बार बार उस चीज़ के अंदर ये भी बताया गया कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा करने के बाद और फिर दुनिया में इंसानों को भेजने के बाद यहाँ जो झगड़े फसाद पैदा हुए तो अल्लाह सोचने लगा कि मैंने ये क्या कर दिया। नाउज़ बिल्ला, अल्लाह का इल्म इतना नाकिस नहीं है कि इंसान को पैदा करने के बाद अल्लाह सोचे कि मैंने क्या किया। अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात और सिफात, ये अल्लाह के बारे में ऐसे बातें करते हैं नाउज़ बिल्ला जैसा कि एक इंसान होता है। अल्लाह, आज आप तहकीकात देखिए, पूरी कायनात के अंदर फ़ज़ाई मालूमात रखने वाले जो फलकियात से मुतालिक हैं ये कहते हैं 2 ट्रिलियन कहकशाएं गैलेक्सीज हैं। 2 ट्रिलियन यानी 2 लाख करोड़। पूरी कायनात में 2 लाख करोड़ कहकशाएं गैलेक्सीज हैं और जिस कहकशा के अंदर मिल्की वे के अंदर हम रहते हैं ये हमारी कहकशा है, इसमें 10,000 से 40,000 करोड़ सितारे हैं। 10,000 से 40,000 करोड़ सितारे सिर्फ हमारी एक कहकशा के अंदर है। और इस पूरी कायनात में अल्लाह ने जो पैदा किया है 2 ट्रिलियन 2 लाख कहकशाएं हैं। इंसान क्या तसव्वुर करेगा अल्लाह की अजमत का, वो कितना बड़ा खालिक कायनात है। और इसके दरमियान हमारा सूरज जो है, जिसके इर्द गिर्द हमारी ज़मीन गर्दिश कर रही है, जो हमारे रूटीन में आता है, ये हमारी ज़मीन से 13 या 10 लाख गुना बड़ा है। इंसान अगर इस पूरी कायनात का मुशाहदा करने के बाद एक नुक्ता भी नज़र नहीं आएगा हमारी ज़मीन जिसके पर हम बैठे हुए हैं, ये है अल्लाह की फनकारी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस पूरी कायनात के ताल्लुक से कहा कि सिर्फ ये कायनात नहीं जिसमें 2 ट्रिलियन गैलेक्सीज हैं, बल्कि 7 आसमान 7 ज़मीन ये अल्लाह की कुर्सी के सामने ऐसे ही हैं जैसा कि एक मैदान के अंदर चंद सिक्के फेंक दिए गए हो। ये अल्लाह की कुर्सी के सामने पूरी कायनात है। कायनात नहीं, 7 आसमान 7 ज़मीन है। और अल्लाह की कुर्सी अल्लाह के अर्श के सामने ऐसे ही है जैसा कि कुर्सी के सामने 7 आसमान और 7 ज़मीन है। और अल्लाह अर्श के पर मुस्तवी है और अल्लाह सबसे बड़ा है। ये जो बार बार तकबीर कही जाती है अल्लाहु अकबर, ईद उल अज़हा के मौके के पर, ईद उल फितर के मौके के पर तकबीरात का एहतमाम, ये अल्लाह की किबरियाई क्यों बयान की जाती है? ये सबसे बड़ी लॉजिक और अकली मिसाल है कि अल्लाह पूरी कायनात से बड़ा है।
सोचिए कि इतनी बड़ी कायनात का पैदा करने वाला रब कितना अजीम होगा, और पैदा करने के बाद उसे संभाल रहा है। ये नहीं कि डिस्ट्रॉय हो रही है चीज़ें, बल्कि अल्लाह लोग चीज़ों को संभाले हुए और रोज़ाना नई नई मखलूकात को पैदा करता है। वस्समा बनैनाहा बिअयदिन व इन्ना लमुसिऊल, हमने आसमान को अपने हाथों से बनाया है और उसमें उसत दे रहे हैं। अब यहाँ कुरान मजीद ने अल्लाह के ताल्लुक से क्या कहा, ऐद यानि हाथ। एक बड़ा मुगालता हदीस को लेकर लोगों को दिया जा रहा है, ये ना समझिए, वो बात मैं वही कह रहा हूँ ना कि आपको अगर हदीस समझना है, कुरान समझना है, जो उसके माहिरीन है उनसे समझिए। अल्लाह की ज़ात और उसकी सिफात, अल्लाह ने अपने ताल्लुक से साफ कहा लैसा कमिसलिही शै, अल्लाह की मानिन कोई चीज़ नहीं। जब अल्लाह की मानिन कोई चीज़ है नहीं, तो आप उसकी प्रतिमा या उसके फोटेज कैसे बना सकते हैं। ये कहते हैं अकली मिसाल देते हुए, जो मुशरिकीन मक्का दिया करते थे, मा नअबुदु इल्ला लियुक़र्रिबूना इलल्लाहि ज़ुल्फ़ा, हम इनकी इबादत नहीं करते बल्कि इसके ज़रिए अल्लाह के करीब होना चाहते हैं, यानी अल्लाह के नेक बंदे। अब वहाँ पर यह भी नहीं समझते हैं कि मक्का के अंदर जो हुबल है, लात है, मनात है, उज़्ज़ा है, ये दरअसल अल्लाह के नाम की मूर्तियाँ नहीं थीं बल्कि नेक लोगों की मूर्तियाँ थीं। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के ज़माने में जो मूर्तियाँ बनाई गई, ये अल्लाह तक पहुँचने के लिए नहीं बल्कि नेक लोगों की तस्वीरें थीं, मुजस्समे थे, स्टैचू थे, और ये उनकी याद के लिए, अल्लाह की याद के लिए नहीं बल्कि इन नेक लोगों की यादगार के लिए बनाई गई थी। तो आप सही मुताला कीजिए तो बात समझ में आएगी। अब ये मुगालता दे रहे हैं कि इन मूर्तियों के जरिए हम अल्लाह को याद करते हैं, हालांकि हकीकत वो नहीं है बल्कि उन नेक लोगों को याद किया जाता है और उनकी इबादत करके अल्लाह की कुर्बत हासिल करने की कोशिश की जाती है। तो ये लॉजिक पेश करने की कोशिश की गई कि जिस तरह हम अपने बाप की या किसी और करीबी रिश्तेदार की तस्वीर देखते हैं, तो तस्वीर के ज़रिए से हम अपने बाप को, वालिद को याद करते हैं। तो तस्वीर असल नहीं है बल्कि हमारे बाप की याद असल है, ये मिसाल पेश करने की कोशिश की जाती है, अकली मिसाल, जबकि मिसाल अपनी जगह पर बातिल है। अगर आपके बाप की जगह किसी और की तस्वीर आपको दे दी जाए तो क्या आपको अपना बाप याद आएगा? नहीं आएगा। अल्लाह तबारक व तआला को जब किसी ने देखा नहीं, उसकी कोई तस्वीर, कोई फोटेज नहीं, तो फिर ये बात आई कहाँ से? और इबादत करने, अल्लाह को याद करने का तरीका हम अपने हिसाब से नहीं ढूंढेंगे। लिहाजा आप देखिए कि अल्लाह ने जितने अंबिया और रसूलों को भेजा, किसी को साइंस की लाइन में, इंजीनियरिंग की लाइन में, टेक्नोलॉजी की लाइन में नहीं भेजा बल्कि दीन की लाइन में भेजा। इसका मतलब यह है कि दीन ये इंसान की अपनी अक्ल के ताबे नहीं है कि जो हमारी अक्ल में आए उसी एतबार से अल्लाह को समझेंगे, अल्लाह को मानेंगे और अल्लाह तक पहुंचने का रास्ता तलाश करेंगे। हज़रत इब्राहिम, हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम काबतुल्लाह को तामीर किया, तामीर करने के बाद अल्लाह से क्या दुआ मांग रहे हैं? वह अरीना मनासिकना, अय हमारे रब तू हमें अपनी इबादत के तरीके बता। इसका मतलब यह है इबादत का तरीका हम अपनी मर्जी से, अपनी अक्ल से नहीं तलाश कर सकते हैं। तभी अल्लाह से मुतालबा किया जा रहा है, दुआ की जा रही है कि अल्लाह तू तरीका बता, इबादत करना कैसे है ये तू बता। तो ये जो लोगों ने अपने तौर तरीके इख्तियार कर लिए इबादत के, ये अल्लाह के यहाँ मतलूब नहीं है। और अगर इंसान अपनी अक्ल के एतबार से इबादत के तरीके बना सकता है, तो दुनिया में आज हम देख रहे हैं कि इबादत के कितने मुख्तलिफ तरीके हैं। कोई हाथ जोड़कर इबादत कर रहा है, कोई पूरा लेट कर इबादत कर रहा है, कोई अपने अपने तरीके से इबादत कर रहा है। तो ये सब तरीके अल्लाह के यहाँ नहीं चलेंगे। अल्लाह ने साफ कहा इन दीन इंदल्लाहिल इस्लाम, दीन अल्लाह के नज़दीक सिर्फ इस्लाम है, उसके अलावा अगर कुछ है वो अल्लाह के काबिल कबूल नहीं है। वो हमें बताएगा कैसे ज़िंदगी गुजारना है, कैसे इबादत करना है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को जब नबूवत अता की गई, तब अल्लाह ने क्या हुक्म दिया? वअकीमिस्सलात लिज़िक्री, मेरी याद के लिए नमाज कायम करो। यानि अल्लाह को याद करना है तो उसकी इबादत, उसकी बंदगी है, उसके सामने खड़े होना है, उसके सामने झुकना है, उसके सामने सर्वसुजूद होना है। ये हम नहीं तय करेंगे कि फोटेज के ज़रिए रब तक पहुंचा जाए या अल्लाह को याद किया जाए।
तो दीन और मज़हब को समझने का सबसे बेहतरीन रास्ता कुरान मजीद है, शरीयत है, और जो उसकी तफसील बयान करने वाले उलमा हैं। हम अपनी अक्ल और अपनी थ्योरीज को अल्लाह के ताल्लुक से इस्तेमाल नहीं कर सकते। अल्लाह ने साफ कहा लैसा कमिस्ली शय, अल्लाह की मानिंद कोई चीज़ नहीं। अब यहाँ बुखारी के एक रिवायत का हवाला देकर वही मुगालता, बेवकूफ़ी वाली बातें, नासमझी वाली बातें कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के ताल्लुक़ से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को आला सूरत ही उनकी सूरत के पर पैदा किया। अब यहाँ अरबी का कायदा बिल्कुल वाज़ेह है, ज़मीर अपने बिल्कुल करीब की तरफ लौटती है, तो सबसे पहले वहाँ तस्किरा हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का है, उसके बाद अल्लाह का है। लिहाजा ऐसी सूरत में वहाँ सूरत से मुराद अल्लाह तबारक व तआला की सूरत नहीं, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की है। और अगर अल्लाह की सूरत का मतलब भी लिया जाए तो ये कि वो सूरत जिसे अल्लाह ने बनाया। अब कुरान मजीद में ऊँटनी के ताल्लुक से अल्लाह ने क्या तस्किरा किया, नाकतुल्लाह, अल्लाह की ऊँटनी। अब यहाँ निस्बत जो होती है, निस्बत का मतलब ये नहीं है कि जिस तरह इंसान किसी चीज़ को इस्तेमाल करता है उसे अल्लाह के नाम की तरफ मंसूब कर दिया जाए। अगर एक आम इंसान की ऊँटनी कही जाए तो इसका मतलब ये है कि वो ऊँटनी उसके सवारी के या दूध देने के काम आती है, तो जब अल्लाह की तरफ उसी को मंसूब किया गया तो इंसानी ज़रूरियात के ख्याल के ताल्लुक से चीज़ें नहीं आएगी। अल्लाह की तरह मंसूब करने का मतलब अल्लाह ने उसे अपनी कुदरत कामला से इस अंदाज से पैदा किया जैसा कि आम तौर के पर ऊँटनियाँ पैदा नहीं होती। हज़रत सवाले अलैहिस्सलाम को जो अता की गई थी ऊँटनी, अल्लाह ने पहाड़ से उसे निकाला था और जब उसकी कूँचे काट दी गई ये दोबारा अपने बच्चे समेत उसी पहाड़ के अंदर चली गई, इसलिए कुरान मजीद ने उसे अल्लाह की ऊँटनी कहा, यानी जो आम तौर तरीक़ों से हटी हुई थी। तो अल्लाह के लिए कुरान मजीद के अंदर यद का लफ्ज़ है, हाथ का, बुखारी की रिवायत के अंदर अल्लाह तबारक व तआला के ताल्लुक से रिजल पैर का लफ्ज़ है। तो इन तमाम चीज़ों के बारे में कुरान मजीद में वज चेहरे का भी तस्करा है और कुरान मजीद में आयन यानि आँखों का भी तस्करा है, अल्लाह की ज़ात का तस्करा है। तो कुरान मजीद और हदीस में अल्लाह के ताल्लुक से जो भी बातें बयान की गई हैं, अब यहाँ एक शख्स ने जवाब देते हुए बड़ा अफसोस होता है, अकीदा जैसा पढ़ा ही नहीं है और अपने नाम के आगे मुफ्ती लिखे हुए हैं, वो जवाब देते हुए कहते हैं कि अल्लाह के हाथ से मुराद अल्लाह की कुदरत है। ये क्या मतलब हुआ, ये तो मुतज़िला का अकीदा है। अहले सुन्नत वल जमात इस बारे में साफ अकीदा रखते हैं कि अल्लाह के लिए जो सिफात इस्तेमाल की गई हैं ये अकीदे की बहुत अहम बात है, हर मुसलमान को याद रखना चाहिए कि अल्लाह के लिए अगर लफ्ज़ हाथ इस्तेमाल किया गया तो हम अल्लाह के लिए हाथ मानते हैं। अल्लाह को हाथ है, अल्लाह को पैर है, अल्लाह को चेहरा है और अल्लाह तबारक व तआला को आँख है, लेकिन ये कैसी है इसके बारे में बहस नहीं होगी, कैफियत नहीं बयान की जाएगी। हज़रत इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह से एक शख्स ने सवाल किया कि रहमान अर्श के पर मुस्तवी है, कुरान मजीद में अल्लाह ने इरशाद फरमाया अर्रहमान वलल अर्श इस्तवा, रहमान अर्श के पर मुस्तवी है। मुस्तवी का मतलब क्या होता है, मुस्तवी का मतलब उलमाए अकीदा ने बयान किया आला वर्तफा, यानि अल्लाह अर्श के पर बुलंद हुआ, करार पकड़ा। ये नहीं कि ना उस, बहुत सारे लोग गलती करते हुए क्या कहते हैं अल्लाह के ताल्लुक से कि नाउज़ बिल्ला अल्लाह बैठा हुआ है, कहते हैं ना बहुत सारे लोग, नहीं, अल्लाह के लिए लफ्ज़ बैठा कुरान और हदीस में कहीं इस्तेमाल नहीं हुआ। लिहाजा जो लोग इस तरह से अल्लाह के ताल्लुक से लफ्ज़ बैठा इस्तेमाल करते हैं ये खिलाफ़ अकीदा है, अल्लाह के लिए बैठे रहने की सिफत कहीं इस्तेमाल नहीं हुई है। लिहाजा कभी ये जुमला इस्तेमाल मत कीजिए अल्लाह बैठा हुआ है, नहीं, अर्श के पर मुस्तवी है याने अर्श के पर करार पकड़े हुए हैं, अर्श के पर बुलंद हुआ। कोई ये ना समझे कि जिस तरह दुनिया में कुर्सी होती है या तो इंसान के लिए तख्त लगाए जाते हैं उसके पर वो बैठता है, उसका सहारा बनता है, अल्लाह समद है, बेनियाज है, उसे ना अर्श की जरूरत है ना कुर्सी की जरूरत है। बास लोगों ने कुर्सी का भी तर्जुमा गलत तरीके से बयान किया, ये बहुत बड़ी बड़ी खामियां, ये दरअसल तर्जुमे की नहीं अकीदे की खामियां है। आप तफ़ीमुल कुरान उठाकर देखिए,
आयतुल कुर्सी के तर्जुमे के अंदर वसीया कुर्सी समावाती वलब साफ तर्जुमा है कि अल्लाह की कुर्सी आसमान और ज़मीन को घेरे हुए है। तर्जुमा क्या किया है तफ़ीमुल कुरान के अंदर? नहीं, वाज़े तौर के पर अकीदे के खिलाफ तर्जुमा क्या किया? अल्लाह की हुकूमत आसमान और ज़मीन के पर कायम है। ये खुला खुला इन्हराफ है अकीदे का, थोड़ा मोड़ा इख्तिलाफ नहीं है। लोग इसे मामूली बात समझते हैं, इसे मामूली मत समझिए। ये बड़ी बड़ी खामियां हैं जो अकीदे के तौर के पर हमारे सामने आती है। इसीलिए हम कहते हैं उन्हीं तफासीर को पढ़िए जो सलफ़ी तफसीर है, तफसीर मासूर है, यानी जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस और सहाबा के अकवाल की रोशनी में लिखी गई है, और तर्जुमे में कोई खामी खराबी नज़र नहीं आएगी। बहुत सारी तफसीर के अंदर आपको यही मिलेगा, जहाँ अल्लाह तबारक व तआला के लिए लफ्ज़ हाथ आया वहाँ पर अल्लाह की कुदरत मुराद ले लेते हैं, जबकि ये मना है, तावील नहीं की जाएगी, माना को तब्दील नहीं किया जाएगा। तो हज़रत इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह इनके सामने एक शख्स ने सवाल किया, कई फस्तवा, अल्लाह कैसे मुस्तवी है? उन्होंने क्या जवाब दिया? अल इस्तिवा मालूम वल कैफ मजहूल वस्सुआल अनहु बिदा, के इस्तिवा हमें मालूम है। इस्तिवा किसे कहा जाता है? मुस्तवी होने को, करार पकड़ने को, बुलंद होने को, लेकिन कैफियत मजहूल है, कैफियत नहीं बताई गई है, अल्लाह कैसे मुस्तवी है? और इस बारे में सवाल करना बिदअत है, इसलिए कि सहाबा ने कभी नबी से सवाल नहीं किया कि अल्लाह का रसूल अल्लाह कैसे मुस्तवी है। उन्होंने कुरान मजीद की आयत को सुना, पढ़ा, निकल गए। जो अल्लाह के बारे में जितना बता दिया गया वैसे ही मानते, ना तो तहरीफ की जाएगी, ना तावील की जाएगी, यानी माना को तब्दील नहीं किया जाएगा, और ना तातील की जाएगी। तातील का मतलब यह है कि अल्लाह को उसकी सिफात से आरी करार देना कि हाथ, चेहरा, ये सब सिर्फ नाम है नहीं, यानी सिर्फ नाम की चीज़ें हैं, हकीकत में ना तो अल्लाह को हाथ है, ना चेहरा है, ना आँखें हैं, ना पैर है। और अगर उसे तशबीह दी जाएगी ये भी गलत, तशबीह भी नहीं दी जाएगी कि अल्लाह का हाथ, अल्लाह का पैर, अल्लाह की आंखें, अल्लाह का चेहरा, उसकी ज़ात कैसी है। नहीं, हम इन तमाम चीज़ों को मानते हैं, और मानने के बाद ना तो इसकी मिसाल बयान करते हैं, ना तशबीह देते हैं, ना इसकी तावील करते हैं, ना तातील है। ये अकीदे की बुनियादी बातें हैं जो मैं आपके सामने रख रहा हूँ। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से मंसूब होना और ये कुर्बानी दरअसल सिर्फ जानवरों को ज़बह करना नहीं है, बल्कि हकीकत में अपने आप को मुसलमान बनाना, यानी अल्लाह के दीन, अल्लाह की शरीयत के ताबे बनाना, ये असल कुर्बानी का पैगाम है। एक बात जो बहुत प्यारी है जो कही जाती है कि असल जो कुर्बानी थी वो बाप बेटे की गुफ्तगू थी, कि जब बाप ने अपने बेटे से कहा इस्माइल से कि इन्नी अरा फिल मनामी अन्नी अस्बहुक, इब्राहिम ने अपने बेटे इस्माइल से कहा कि बेटे मैं तुझे ख्वाब में ज़बह करते हुए देख रहा हूँ, और एक नबी का ख्वाब सच्चा होता है, वो वही इलाही होता है, और उसकी ताबीर इस तरह बयान नहीं की जाती, वो डायरेक्ट अमल के लिए होता है। हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम जैसा साबित इताद गुजार साफ कहते हैं कि अब्बा जान फ़फ़अल मा तुमर, जो आपको हुक्म दिया गया है कर गुजरिए। आप ज़रा गौर कीजिए कि ज़िंदगी के कितने मौके पर अल्लाह हमें हुक्म दे रहा है, हमें हुक्म दिया जा रहा है शरीयत के अहकाम को मानने का, इबादत का, और ज़िंदगी के बहुत सारे उमूर में हमदर्दी का, ईसार का। हम कितनी जगह पर अल्लाह के हुक्मों को मानते हैं, कितने मुती, कितने फरमाबरदार हैं। जब हम कुर्बानी करते हैं तो अल्लाह के सामने उस आयत की तिलावत करते हैं सूरह अनाम की, इन सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन, के मेरी कुर्बानी और मेरे सदकात, मेरा जीना, मेरा मरना सब अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए। तो बताइए जो बात हम कह रहे हैं क्या हकीकत में हमारी तमाम चीज़ें अल्लाह के लिए हैं? और अफसोस होता है कि कुर्बानी के मौके के पर लोग ये चाहते हैं कि क्या एक हिस्से में काम चल जाएगा? चल जाएगा, क्यों नहीं चलेगा, लेकिन अपनी ज़िंदगी के बारे में गौर कीजिए। पूरी ज़िंदगी, पूरा साल, एक साल में हम कितना अपनी ज़ात के लिए खर्च करते हैं, कितना अल्लाह के लिए खर्च करते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में कभी एक महीना, दो महीना, तीन तीन महीना खाने के लिए कुछ नहीं होता, खजूर और पानी के बस ज़िंदगी का गुजर होता, लेकिन 10 साल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने में थे, कभी कुर्बानी को तर्क नहीं किया। हज्जतुल वदा के मौके पर 100 ऊँट अल्लाह के लिए कुर्बान किए। कितनी बड़ी बड़ी कुर्बानियाँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी,
जबकि खाने के लिए घर में कुछ नहीं। आज हमारे यहाँ शायद किसी के घर में फाका होता हो, लेकिन कुर्बानी के मौके के पर नहीं, लोग चोर रास्ते इख्तियार करने की कोशिश करते हैं। मोबाइल के पर साल में हज़ारों रुपए चेंज करने में रिचार्ज में लगा दिया जाएगा। एक घर में अगर 5 लोग हैं तो 5 लोग के पास आपको स्मार्ट फोन मिलेंगे, मोबाइल मिलेंगे, और उसके पर जो अखराजात पूरे साल के हज़ारों रुपए आते हैं वो अलग है। यानी हम अपने एंटरटेनमेंट के लिए, अपनी ज़रूरियात के लिए, ज़ात के लिए साल में इतनी बड़ी बड़ी रकमें खर्च करने के लिए तैयार, अल्लाह के दीन, उसकी इबादत, उसकी बंदगी के लिए क्या कर रहे हैं? वहाँ पर आना कहानी है कि अगर इतना कर ले तो चल जाएगा, एक हिस्से में काम चल जाएगा, ठीक है। अगर एक इंसान के पास नहीं है तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तिर्मिज़ी की रिवायत में कि आपके ज़माने में अपने अहले खाना, अपने घर वालों की तरफ से एक बकरी को ज़बह किया जाता, पूरे के लिए काफ़ी होती। ये मसाइल अपनी जगह पर हैं, लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा की तरगीब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी है। मसाइल अपनी जगह पर, आप फजीलत की तरफ बढ़िए। मसला है अपनी जगह पर कि एक बंदा अपने घर वाले की तरफ से एक बकरा या बकरी ज़बह करे काफ़ी है, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या इस हदीस को बयान करने के बाद नहीं पढ़ा? असहाबे किराम ने नहीं पढ़ा? 100-100 ऊँट की कुर्बानी अल्लाह की राह में दी, तो हमें भी बढ़ चढ़ कर कोशिश करना चाहिए। ये एक मिसाल है और ये एक ज़रिया है लोगों को समझाने का अल्लाह की इताअत, अल्लाह की फरमा बरदारी का। हज़रत इब्राहिम जो उनकी असल चीज़ है, कुरान बयान करता है कि वो अल्लाह के ताबे फरमा बरदार थे। अल्लाह ने कहा इज़ क़ाल लहु रब्बू अस्लिम, इब्राहिम मुसलमान बन जाओ, तो उन्होंने ये नहीं कहा कि अल्लाह मैं तो मुसलमान हूँ, चुपचाप अपने आप को सरेंडर कर दिया। और मुसलमान होने का मतलब ये होता है सरेंडर कर देना, सौंप देना। ये किंतु परंतु एतराज़ात, मुकनाचीनियाँ, सवालात के पर सवालात, ये सब बनी इसराइल का काम है। अल्लाह ने हुक्म दिया था गाय ज़बह करो, नहीं किया। सवालात के पर सवालात, ऐसे ऐसे ऐसे, रंग कैसा हो, कितनी हो, ये मुसलमानों का काम नहीं है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान किया कि तुमसे पहले की जो उम्मतें तबाह बर्बाद हुई उसकी वजह क्या थी कि कसरत सुआलिहिम वख्तिलाफुहुम अला अंबियाइहिम, के बहुत कसरत से सवाल किया करते थे और अपने नबियों से इख्तिलाफ, यानि नबियों के दीन, नबियों के तौर तरीके, नबियों के हुक्म के खिलाफ चलना। तो ये बात समझने की कोशिश कीजिए, चंद उमूर थे जो मैंने आपके सामने ला कर रखे हैं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से छुपा से जुड़ी हुई जो असल चीज़ है तौहीद है, अकीद है तौहीद, जो हर मोड़ के पर सवाल होने वाला है और जन्नत में दाखिले की बुनियाद है, जहन्नम से निजात की बुनियाद है अकीदा। और दूसरी बात कि अल्लाह की इताअत और फरमाबरदारी जो कुर्बानी की शक्ल में हमारे सामने हर साल रखी जाती है, ये एक मिसाल है, एग्जाम्पल है हमदर्दी की, इशार की। हमारी ज़िंदगी में बहुत सारे मोड़ आते हैं जहाँ तरजीहात होती हैं कि ये किया जाए कि वो किया जाए, अल्लाह के हुक्म को तरजीह दी जाए या तो अपनी दुनिया को तरजीह दी जाए। तो ऐसे मोड़ के पर इंसान खुद गौर करे, इम्तिहान और आजमाइश की घड़ी में किसे तरजीह देता है। हज़रत इब्राहिम के सामने ऐसे बहुत सारे वाक़ात आए, अल्लाह का हुक्म हुआ, बी बच्चों को छोड़ने का छोड़ दिया, बच्चे को ज़बह करने का ज़बह कर दिया, जहाँ अपनी ज़िंदगी के सहारे, ज़िंदगी की ख्वाहिशात, हर चीज़ की कुर्बानी थी। हमारी ज़िंदगी में भी ऐसी बहुत सारी चीज़ें आती हैं, एक तरफ नफ्स है, दुनिया है, और दूसरी तरफ अल्लाह का हुक्म, उसकी शरीयत है। अल्लाह तबारक व तआला हमें मिल्लत इब्राहिमी, उसके हकीकी मफहूम को समझने और उसके साथ साथ इसका जो पैगाम है, यानि अपने अकीदे की इस्लाह और ज़िंदगी के अंदर इशार, हमदर्दी और क़ुरबानी का जज्बा, हमें इन पैगाम को समझ कर उसके पर अमल की तौफीक दे। आमीन। बारक अल्लाह लना व लकुम फिल कुरान अज़ीम व नफ़ानी व इय्याकुम बिल आयाति व ज़िक्रिल हकीम इन्नहु तआला जव्वादुन करीमुन मलिकुन गफूरुर रहीम।